Hello students, welcome to the 6th class on economic survey. Now in this class, I will be analyzing the relationship between economic policy, its certainty and uncertainty. Economic policy, agar certain rahegi, to uska kya impact padega? Investment ke upar. And uncertain rahegi, to kya impact padega? Investment ke upar. Now, before we understand this thing, we need to understand what is economic policy. Kabhi aapne suna hai ki India ke economic policy kya hai? So, you will never hear this word as such, economic policy of India kya hai. But, yahan pe ye chapter humare paas hai, economic policy uncertainty ke upar. Dekhi, economic policy ka matlab kya hai? You have the tax policy. This is part of economic policy. You have the banking policy. This is part of the tax policy. Then you have got the fiscal policy. This is part of the economic policy. Then you have got the GST policy. This is part of the economic policy. So, economic policy, it is actually a general term which will encompass all these policies of the government. Now, agar in policies mein uncertainty hai, no one will be doing investment in the economy. Hum investment kab karte hai? Jab hume cheezon ka certainty rehta hai. I will give you an example. This year, government has not allocated money to the Udhan scheme. What is this Udhan scheme? Ude desh ka aam nagarik scheme. Usme zyada paisa nahi lagaya. But, agar aap dekhenge, jitna bhi websites tourism ko promote karta hai, Make My Trip ho gaya, Ease My Trip ho gaya, etc. Now all these companies, they were actually investing money in this tourism kind of sector. But government ne paisa nahi lagaya, matlab policy change ho gaya. Jab policies change hoti hain, to log paisa lagane se darte hain. Ye bahut bada karan raha Indian economy mein. Indian economy mein bahut sari meandering hui hai, bahut sara fluctuation hua hai, bahut sara changes aaya hai in this policy ka domain mein. Agar aap 2007 aur 2008 dekhen, ye ek aisa saal tha hamare paas, investment in Indian economy had witnessed 37% rate of the GDP. 37% हमारा इन्वेस्टमेंट रेट था वन डेकेड में पूरा एक डेकेड में 10 साल में दिस रेट हैज गॉन डाउन टू अराउंड 28% ऑफ लेट नाउ इट इज बिगिन टू टच 28, 29, 30 को अब हम टच करना शुरू किए हैं फॉर अबाउट 10 इयर्स आवर रेट वाज एक्चुअली गोइंग डाउन इन्वेस्टमेंट रेट वाज गोइंग डाउन नाउ व्हाई द इन्वेस्टमेंट रेट वाज गोइंग डाउन And the reason behind that was policy paralysis. There was policy paralysis that took place in the Indian economy. देखिए economic survey ने एक year बताया है 2011 और 2012. ये कैसा साल था? जिस साल में maximum आपका decline हुआ है क्या चीज? Investment in the Indian economy. And this year is also characterized as a year of policy paralysis. Policy bilkul hi khatam ho gaya. Dekho, Hindustan mein policy ke upar decision nahi liye gaye. Policy paralysis ho gaya. Positive decision nahi liye gaye. Decision rok diye gaye. Sarkar koi bhi decision nahi leti thi. Uske piche bahut bada karan hai. UPA government ka piche bahut sara ghotala nikla hai. Koile ka scam hua hai. Phir uske baad mein Commonwealth scam hua hai. Uske baad mein 2G ka scam hua hai. तो जितना भी ये स्कैम हुआ उससे सारा पॉलिसी मेकर्स डर गया उससे सारा ब्यूरोक्रेट ब्यूरोक्रेसी का क्लास डर गया एंड कोई भी ब्यूरोक्रेट साइन नहीं कर रहा था फाइल्स के ऊपर तो पॉलिसी खत्म हो गया पॉलिसी पॉजिटिव नहीं आ रहा था लोग इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे थे लोग इन्वेस्टमेंट तभी करेंगे जब आपकी टैक्स पॉलिसी अच्छी है जब आपकी बैंकिंग पॉलिसी अच्छी है जब आपकी फिस्कल पॉलिसी अच्छी है जब आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी अच्छा है अगर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर का पॉलिसी अच्छा है जब तक आपकी ये सारी पॉलिसीज ठीक नहीं रहेंगी कोई भी इन्वेस्टमेंट करने नहीं आएगा तो इकोनॉमिक सर्वे ने ये सारा कुछ कैसे बताया है कि हमारा
मतलब पॉलिसी अच्छा नहीं है। पॉलिसी अच्छा ना होने का मतलब क्या है कि पॉलिसी में अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है, ठीक है। एंड एक इंडेक्स आता है इकोनॉमिक पॉलिसी अनसर्टेनिटी इंडेक्स, ईपीयू इंडेक्स करके एक इंडेक्स आता है। दुनिया भर में कंट्रीज इस इंडेक्स को यूज करती हैं और एनालाइज करती हैं कि उनकी पॉलिसीज में कितनी की सर्टेनिटी और कितनी का अनसर्टेनिटी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज इंडियन इकोनॉमी में इस इकोनॉमिक सर्वे ने इस इंडेक्स की मदद से यह बताया है कि 2008 ले लीजिए आप का साल इंडिया के परस्पेक्टिव में और वर्ल्ड ओवर दुनिया भर में भी और हिंदुस्तान में भी इकोनॉमिक पॉलिसी का अनसर्टेनिटी बरकरार था। 2008 में हिंदुस्तान में भी शुरुआत हो गया था उस चीज का। 2014 तक वर्ल्ड में अनसर्टेनिटी बनी रही बट विद रिस्पेक्ट टू इंडिया, इंडिया में अनसर्टेनिटी कम हुआ है। इंडिया में इकोनॉमिक डोमेन में अनसर्टेनिटी कम हो गया है, दुनिया भर में अनसर्टेनिटी बढ़ा है। एंड दिस इंपैक्ट एज पर द इकोनॉमिक सर्वे इज नोन एज डीकपलिंग इंपैक्ट। कौन सा इंपैक्ट है ये डीकपलिंग इंपैक्ट हुआ है। इट मींस नाउ देयर इज अ काइंड ऑफ सर्टेनिटी इन द इकोनॉमिक डोमेन। तो नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट इकोनॉमिक सर्वे के थ्रू ये बताना चाह रही है कि उनकी आर्थिक नीतियां, टैक्स पॉलिसी, बैंकिंग पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी, जीएसटी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी, ऑल दीज पॉलिसीज नाउ दे आर हैविंग अ फ्रेमवर्क, एक डायरेक्शन है जिसमें वो पर्टिकुलरली मूव कर रही हैं। ऐसा नहीं है कि जिगजैग है, कुछ मेंडरिंग हो रहा है, कुछ चेंजेस हो रहे हैं। बट इस चैप्टर के एंड में इकोनॉमिक सर्वे में तीन चीजों के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस दिया गया है। पहली चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इन्होंने क्या कहा है कि चीजों का एक डाटा बना के रखना बहुत ज्यादा जरूरी है हर एक पॉलिसी का। इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड इन्होंने कहा है कि जो चीज लिखी जाती है उतनी सर्टेनिटी उस चीज में आती है। सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंटेन डाटा। सेकेंडली, इट इज इंपॉर्टेंट टू एक्ट अपॉन द थिंग्स दैट वी आर द रिकॉर्ड दैट विल बी मेंटेनिंग, ठीक है। एंड डाटा जब आप मेंटेन करेंगे आपको यह पता लगेगा कौन सी पॉलिसीज आपका अच्छा कर रहा है और कौन सा पॉलिसी अच्छा नहीं कर रहा है, कौन सी पॉलिसीज को रेचेट करने का जरूरत है, बढ़ाने का जरूरत है, मतलब एफिशिएंसी बढ़ाने का जरूरत है, कौन सी पॉलिसीज में एफिशिएंसी का जरूरत नहीं है। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग जो इन्होंने कहा है दैट इज विद रिस्पेक्ट टू पब्लिक पॉलिसी, कि जो आपका पब्लिक पॉलिसी है उसका जो भी आप बना रहे हो, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उसका क्वालिटी असर्टन जरूर कराइए। क्वालिटी सर्टिफिकेशन बोला है इन्होंने, QUAL, क्वालिटी सर्टिफिकेशन। सो दिस इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। पॉलिसी जो आ रहा है उसको सर्टिफाई कराइए, डाटा मेंटेन रखिए, देखिए कौन सी पॉलिसीज को ज्यादा बढ़ावा देना है, कौन सी पॉलिसी को कम बढ़ावा देना है। एंड जो भी आपने डिसाइड किया है उसको लिखिए और उसके ऊपर एक्ट कीजिए। तो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर। बेसिकली कहना क्या चाह रहा है, जितना अनसर्टिनिटी कम होगा उतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा। हमारे जैसे देश को इन्वेस्टमेंट रेट लगभग 35% चाहिए अगर हम चाहते हैं कि हम 8% पे हमें ग्रो करना है। चाइना का केस देखिए, इन्वेस्टमेंट रेट इज टेंटेटिवली अराउंड 40%। So this was all for the class. In case you have any sort of doubt, you can contact my team at 84594-0000 and do subscribe to this channel and do share these quality videos. In videos ko dekh ke bahut logon ka selection hua hai. Jab bhi result aata hai UPSC ka, bahut log message karke batate hain, sir aapka classes dekha tha aur mains mein marks bahut badh gaya. Bye bye, take care, have a nice day.